नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ब्रिजेंद्र मौर्य। आप देख रहे हैं मेडिसिन माइक। सर्दियों के मौसम में बलगम वाली खांसी, रिप्रोडक्टिव कफ बहुत ज़्यादा मात्रा में शिकायत होती है। खांसी आने पर, सर्दी जुकाम होने पर गले में खराश होता है, बलगम बन जाता है, खांसी बार बार आता है, जकड़न हो जाता है, सांस फूलने की दिक्कत होने लगती है, ब्रोंकाइटिस, सांस लेने में घर घर की आवाज़ होती है और गला ऐसा लगता है जैसे किसी ने कस दिया हो। सांस लेने में जब असुविधा होती है तो हर एक व्यक्ति बेचैन सा हो जाता है, घबराहट होने लगती है। तो घबराहट को दूर करने के लिए हम लाए हैं ग्लिंटस DM 100 ml का ये सिरप खांसी के लिए, खासकर गीली खांसी, रिप्रोडक्टिव कफ के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। इस सिरप के ऊपर लिखा हुआ है ब्रोंकोडायलेटर और म्यूकोलाइटिक। ये STP फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाया गया है। इसकी कीमत है 96 रुपया 68 पैसा। कंपनी वाले पता नहीं क्यों राउंड फिगर में नहीं बनाते हैं। 96 रुपया 68 पैसा, इसका मतलब 97 रुपया हो गया। अगर घर में या किसी को गीली खांसी है, बलगम वाली खांसी है, तो उससे आराम देने के लिए आप प्रयोग कर सकते हैं ग्लिंटस DM। बात करते हैं इसके कंपोजिशन की, तो इसमें है ट्रिबुटलाइन सल्फेट और ब्रह्माक्सिन। ट्रिबुटलाइन 2.5 mg है, जो कि ब्रोंकोडायलेटर है। हमारे फेफड़े में जो कसाव होता है उसे ढीला कर देता है, सांस लेने में आराम मिलने लगता है। दूसरा है ब्रोमोक्सिन, 8 mg की मात्रा में है, जो एक म्यूकोलाइटिक है। बलगम को पतला कर देता है, बलगम को तोड़ देता है और उसकी चिकनाहट को कम कर देता है। वो बाहर निकल जाता है आसानी से और सांस लेने में आराम मिल जाता है। COPD, कॉमन ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, सांस लेने में दिक्कत की परेशानी को भी ठीक करता है। म्यूकोलाइट होने के कारण म्यूकस कम बनाता है, म्यूकस बनने में अवरोध कर देता है ताकि हमें जल्दी आराम मिल जाए। एक्यूट एंड क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, नया हो या पुराना हो सभी में काम करता है। जो लोग बीड़ी सिगरेट ज़्यादा पीते हैं उसके वजह से जो खांसी आती है उसमें भी आराम पहुंचाता है ग्लिंटस DM सिरप। सांस लेने में असुविधा को तुरंत ठीक करता है। सांस लेने में जब फेफड़ा कमज़ोर होने लगता है, फेफड़े की मांसपेशियां कसाव से भर जाती हैं, तो उन्हें रिलीफ दे देता है और हमें बलगम बाहर निकालने का मौका मिल जाता है और जल्दी से आराम मिल जाता है। ग्लिंटस DM सिरप के तरीके से ही ग्लिंटस DM पेडियाट्रिक सिरप भी आता है 30 ml में, सेम फार्मूला, और छोटे बच्चों को भी आराम दे देता है ग्लिंटस DM। इस ग्लिंटस DM सिरप में एक लिटरेचर भी होता है जिसे ज़रूर पढ़ा करें। कोई भी दवा में अगर लिटरेचर है तो उसे पढ़ें, उसके बारे में आपको जानकारी मिलती है, डोज एंड यूजेस के बारे में। साथ में साइड इफेक्ट भी इसी में लिखा होता है। खांसी से तुरंत आराम तो दे देता है, लेकिन अगर इससे किसी भी प्रकार की असुविधा होती है, असंवेदनशीलता महसूस होती है, खुजलाहट होता है, दस्त आ जाता है, मितली वोमिटिंग महसूस होती है, हार्ट का रेट बढ़ जाता है, पल्पिटेशन बढ़ जाता है, वाइब्रेशन होने लगता है, शरीर में पसीना छूटता है, तो दवा बंद करें, अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। वैसे इस दवा के साइड इफ़ेक्ट कम हैं, लेकिन कोई भी दवा प्रयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें।